ये आप सहाफी से अगले लीडर की साइड पे जा रहे हैं और ये अपने आप को जितना मर्जी रोकते रहें पोज करते रहें कि नहीं नहीं मैं सहाफी हूँ सहाफी हूँ इनको पता ही नहीं चलना कि ये उस साइड पे पहुंचे होंगे और हम हम आपके साथ हमदर्दी नहीं कर रहे हैं हम आपको मान रहे हैं बहुत बड़ा लीडर है हमारे हम आपको मान रहे हैं बहुत बड़ा लीडर है हमारे आप नहीं, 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 माना जाता है एक शेडो प्लानिट माना जाता है वैदिक एस्ट्रोलॉजी में लेकिन ये जिस हाउस में जाता है उसी के इम्पैक्ट डिफरेंट देता है जिंदगी को रीड करने में और उनके मसायल को हल करने में आसानी मिलती है एरीज uh, के सिक्स हाउस में होगा मोन साइन के हिसाब से केतु एरीज के लिए तो ये फेवरेबल रिजल्ट देगा इनकम के जराये में इजाफा होगा टॉलस के फिफ्थ हाउस में होगा एवरेज रिजल्ट होंगे स्परिचुअलिटी uh, बहुत बढ़ जाएगी जितने भी टॉयर्स हैं जो मिस्टेक्स हो सकती हैं गलत फैसले हो सकते हैं उनका प्रेशर रह सकता है गलत डिसीजन हो हो सकता है इमोशनल इश्यूज सकते हैं स्ट्रेस के मसले होंगे हेल्थ प्रॉब्लम्स होंगी आंखों और दांतों का मसला हमेशा मैं रिकमेंड करता हूं कि चांद के हिसाब से एक दफा अपने आप को कैलकुलेट कर लें बिस्मिल्लामद तमाम नाजरीन पूरी दुनिया में जहां भी सुन रहे हैं सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे और काफी दिनों बाद एक्चुअली वीडियो आ, करने का मौका मिल रहा है क्योंकि बहुत ज़्यादा बिजी था स्टक था और आप लोगों के का भी जो है वो खासा ज्यादा होने की वजह से और फिर आ, इस वजह से बस थोड़ा सा डिले हो गया आज आ, जो वीडियो करने जा रहे हैं इसमें केतु का 2024 के इम्पेक्ट को आ, कर, जो कौन सा जॉलिक साइन क्या कैरी करेगा मून साइन के हिसाब से कि आपका मून साइन क्या है और अब अगर बात करें कि कुछ नाजरीन जो जानते नहीं कि उनका मून साइन क्या है तो उसके लिए आप लोग मैसेज कर सकते हैं और व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पे चल रहा है और सिर्फ जस्ट चैनल को सब्सक्राइब करें इसको शेयर करें और अपना मून साइन पूछ लें और मैं समझता हूँ कि उससे कम अज कम आइंदा इस चैनल के सब्सक्राइबर्स को एक यूनिक वे में जो जैसे कहते हैं स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन जरूर मिलेगी इनशाला अब बात करेंगे केतु केतु माना जाता है एक शेडो प्लैनेट माना जाता है वैदिक एस्ट्रोलॉजी में लेकिन ये जिस हाउस में जाता है उसी के इम्पैक्ट डिफरेंट देता है और उसमें समझ लें कि डिटैच करता है उसको रूहानियत का आ, माना जाता है प्लानिट और ये एक्चुअली प्लानिट नहीं है प्लानिट का शेडो है लेकिन मैं समझता हूँ कि वैदिक एस्ट्रोलॉजी में राहु और केतु दो ऐसे प्लानस के साए हैं समझ लें कि जिनके आपकी जिंदगियों पे बहुत ज़्यादा इम्पेक्ट होते हैं और इनसे एक अच्छा खासा आपकी जैसे कहते हैं ना प्रडिक्शन करने में जिंदगी को रीड करने में और उनके मसायल को हल करने में आसानी मिलती है आज सबसे पहले बात करेंगे एरीज की एरीज के सिक्स हाउस में होगा मोन साइन के हिसाब से केतु 2024 पूरे में रहेगा और उसमें ये है कि एरीज के लिए तो ये फेवरेबल रिजल्ट देगा सिक्स हाउस में उसको सक्सेस मिलेगी कैरियर में ग्रोथ मिलेगी उसके बाद इनकम के जराए में इजाफा होगा और डिफरेंट हिसाब से अगर देखा जाए फिनंशली उसको अच्छा जैसे कहते हैं फ़ायदा होगा एरीज साइन वालों को और इनकी रूटीन लाइफ क्योंकि सिक्स हाउस आपको पता है कि से लेके रूटीन लाइफ का माना जाता है डेली लाइफ का उसके बाद अगर बात करें टॉरस की टॉरस के फिफ्थ हाउस में होगा के हाउस में होगा तो टौर, के लिए जो मॉडरेट से रिजल्ट देगा ना बहुत फेवरेबल ना ही नॉट फेवरेबल तो एवरेज रिजल्ट होंगे स्परिचुअलिटी बहुत बढ़ जाएगी जितने भी टॉरस हैं जिनके साइन टॉरस हैं वो रूहानी तौर पे वजायफ में चीजों में बहुत ज्यादा इन्वॉल्व नजर आएंगे ऐसा महसूस होगा कि जैसे बस एक दफा हर तरफ रूहानियत छाई रहेगी और जितने भी दी रुझान बढ़ जाएंगे और इसी तरीके से बहुत ज्यादा खैरात करते नजर आएंगे हो सकता है रिलीजियस ट्रिप ट्रैवल हो कोई ज्यारात करने जाएं हर जुमरे का भी मौका हो सकता है इस साल जिनका मूनसान टॉरस है इसी तरीके से जो मिस्टेक्स हो सकती हैं गलत फ़ैसले हो सकते हैं उनका प्रेशर रह सकता है गलत डिसीजन हो सकता है लें और चिल्ड्रन के मुतालिक जो वरी है वो कायम रहेगी बच्चों के मुतलक वरी जो है वो समझें परेशानियाँ उनके बारे में सोचें हकीकत में वो हों या ना हो ये महसूस ज़रूर करेंगे कि दे आर नॉट फीलिंग वेल अबाउट द किड्स और बच्चों के मतलब एक्स्ट्रा कॉन्शियस नज़र आएंगे में कुछ नहीं होगा लेकिन बस एक जैसे सोचो प्रेशर आएंगे उसके बाद बात करें जमनाई की जमनाई के फोर्थ हाउस में होगा जमनाई के लिए फेवरेबल नहीं होगा ये आ, फोर्थ हाउस माना जाता है आ, आपकी घर का घर के सुकून का माँ का और इसी तरीके से फोर्थ हाउस में अगर केतु आ जाए तो डेफिनेटली डोमेस्टिक भी आएंगे घर का सुकून भी बर्बाद होगा हो सकता है आप घर ज़्यादा देर ना गुजार पाए या घर अगर रहें तो सुकून ना पाए इसी तरीके से बस पुरसकून नहीं रहेंगे आप जही तौर पर डिस्टर्ब रहेंगे और इसी तरीके से स्ट्रेसफुल टाइम होगा और हो सकता है मदद से भी थोड़ी सी दूरी का कोई सबाब बने जिनकी वालदा हयात है उसके बाद अगर बात करें कैंसर्स की कैंसेरियंस थर्ड हाउस में होगा फेवरेबल होगा इनके लिए इनका तीसरा घर कम्युनिकेशन का माना जाता है सिबलिंग का माना जाता है तो तीसरे घर में इसके जो इम्पैक्ट्स हैं गुड सक्सेस मिलेगी कैरियर में भी अच्छे जाएंगे इसके साथ uh, ट्रैवलिंग का ट्रैवलिंग एब्रोड का अगर प्लान था तो कैंसेरियंस को uh, ट्रैवलिंग एब्रोड का भी चांस मिलेगा बड़े करेजियस महसूस करेंगे बड़ा बोल्ड महसूस करेंगे वैसे तो कैंसर जो है इनका रूलिंग प्लान मून है तो ज्यादा मामता भरे नजर आते हैं आंखें भी इनकी उसी तरीके से होती हैं कि जैसे माँ की आंखें हों और मूड डिसऑर्डर के इश्यूज रहते हैं तो इनके लिए तो हमेशा मैं रिकमेंड करता हूँ कि चांद के हिसाब से एक दफा अपने आप को कैलकुलेट कर लें जिनकी तारीख या ड्राइवर नंबर दो हो या वो कैंसर साइन साइन उनका मून कैंसर हो उनको खसूसी तौर पर चांद के बदलते चांद के हिसाब से अपनी uh, चीज़ों को कैलकुलेट करना चाहिए ताकि उनको पता चल जाए कि चांद की किन तारीखों में उनका क्या रिएक्शन होता है इसके बाद बात करें लीव की लीव के सेकंड हाउस में होगा इनके लिए फेवरेबल नहीं होगा फिनांशियल इशू फेस करने पड़ेंगे लॉन्स uh, जैसे कहते हैं कि लॉन् के इशू एमोशनल इश्यूज हो सकते हैं स्ट्रेस के मसले होंगे हेल्थ प्रॉब्लम्स होंगी आँखों और दांतों का मसला तमाम लियू जिनका मून साइन लियू है मैं फिर बार बार बता रहा हूँ ये हम आपकी वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी की साइन uh, से बात नहीं कर रहे मून साइन से कर रहे हैं और काफ़ी नाजिन फिर पूछते हैं मेरा मोन साइन क्या है तो आप उसके लिए अपनी पैदाइश की जगह वक्त और uh, तारीख भेजें और अपना मोन साइन फ्री ऑफ चार्ज मालूम कर सकते हैं जस्ट इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको शेयर करें और उसका असिस्टेंट जो है उसमें गाइड कर देगा उसके बाद की बात करें वर्गों के फर्स्ट हाउस में होगा इनके लिए भी फेवरेबल नहीं होगा क्योंकि हेल्थ डाउन रह सकती है स्किन इश्यूज हो सकते हैं और जैसे कहते हैं कि इनको मई से पहले तो एज सच कोई भी फायदा मिलता नजर नहीं आ रहा मई के बाद चीजें बेहतर होंगी इनके लिए और ट्रेवल अब्रॉड कोई भी लोकल या इंटरनेशनल ट्रेवल भी इनको मिल सकता है उसके बाद बात करें लिब्रा के ट्वेल्थ हाउस में होगा इनके लिए भी फेवरेबल नहीं होगा जिनका मून साइन लिब्रा है नो ग्रोथ इन कैरियर विल राइज फाइनेंशियल इश्यूज का सामना करना पड़ सकता है बैलेंस नहीं रहेगा मिजाज में तबीयत में हेल्थ और फिनांस दोनों के ही मसाइल का सामना करना पड़ेगा जिनका मून साइन लिब्रा है उसके बाद बात करें स्कॉर्पियंस की स्कॉर्पियन के अलवेंथ हाउस में केतु होगा हाईली फेवरेबल होगा स्कॉर्पियन जिनका मून साइन स्कॉर्पियन है वैसे आपको पता है कि जिनका मून साइन स्कॉर्पियन होता है वो कमर दर के बच्चे होते हैं और बड़े वीक होते हैं इमोशनली डिस्टर्ब होते हैं बड़े नाजुक होते हैं और किसी भी चीज को अचीव करना इनके लिए बहुत मुश्किल होता है जब तक इनको कोई इमोशनल सपोर्ट हासिल ना हो तो जिनका भी मून साइन स्कॉर्पियन होता है आ, बहुत ज़्यादा इंटेलेक्चुअली तो बहुत ज़्यादा हाई होते हैं ये हमारी एस्ट्रोलॉजी से लेके जितनी अकलट की नॉलेजिज हैं उसकी तरफ इनका रुझान ज़्यादा होता है आ, लेकिन इनके लिए हाईली फेवरेबल होगा इन्वेस्टमेंट्स ज़्यादा करेंगे इस टाइम में आ, सेविंग्स भी बढ़ेंगी इनकी आ, स्किल्स का भी इन्हांस करते नज़र आते हैं और बिजनेस रिजल्ट्स भी इनके बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे जिनका मोन साइंस स्कॉर्पियन उसके बाद सेजिटेरियस के टेंथ हाउस में केतु होगा मॉडरेट रिजल्ट देगा कैरियर फोकस रहेगा इनका न्यू बिजनेस करते नजर आते हैं जॉब अब्रॉड के चांसेस होंगे न्यू uh, लर्निंग कुछ नया सीखते नजर आएंगे और लेकिन इसके साथ इनके फैमिली के साथ प्रॉब्लम इनको फेस करने पड़ सकते हैं उसके बाद बात करें कैपिकॉर्न कैपिकॉर्न के नाइन्थ हाउस में होगा हेल्थ ऑफ फादर एंड मदर जैसे कहते हैं उसके इशू हो सकते हैं उनकी तरफ उनका ख्याल रखें थोड़ा सा ख्याल रखने से मुराद यही है कि उनकी डाइट कंट्रोल रखें उनकी जो भी एहतियातें हैं प्रीकॉशनरी मैय लें डाइट प्लान के हिसाब से उनको लुक आफ्टर करें क्योंकि ये अमूमन प्लानिंग तो अपना इम्पेक्ट डालते हैं बॉडी ने रिस्पॉन्ड करना होता है बॉडी को जितना आप अच्छा इम्यून दे देंगे उतना ही वो उसके असर को कम जैसे कहते लेगी मिसाल के तौर पे जैसे आप सर्दी के किसी इलाके में हो तो सर्दी को तो आप कुछ नहीं कर सकते लेकिन खुद खा के अपने जिसम को गर्म रख सकते हैं और खुद आपका जिसम जो है वो अच्छी हरारत में हो तो फिर सर्दी कम लगेगी लेकिन बाहर की सर्दी जो मौसम की आप उसको कुछ नहीं कर सकते इसी तरीके से आप प्लैनेट्स के इम्पैक्ट को कुछ नहीं कर सकते बस बॉडीज की करके अपनी बॉडी को मजीद स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं इनके लिए कैप्रिकॉर्न के लिए बड़े एक्सट्रीम रिजल्ट्स देंगे आ, मतलब इनके नाइन्थ हाउस में कि तू इनको एक्सट्रीम रिजल्ट्स देगा लॉन्ग ट्रैवल हो सकते हैं इनके और रिलीजियस ट्रिप ट्रैवलिंग भी हो सकती है इनकी और इनके मिक्स रिजल्ट ही हम कहेंगे क्योंकि फैनानशली uh, कुछ बेहतर होगा लॉन्ग ट्रिप ट्रेवल्स आ सकते हैं फादर और मदर की हेल्थ की वजह से हम इसको बहुत अच्छा नहीं कह रहे और इनके पर्सनल रिलेशनशिप दोस्ती बीवी पार्टनर्स कहीं भी मसायल का सामना इनको दरपेश रहेगा उसके बाद बात करें एक्वेरियस के एक हाउस में होगा एट्थ हाउस में हमेशा याद रखिएगा कि कोई भी प्लानिट कभी भी अच्छे रिजल्ट बहुत कम देता है बेशक वो उसका रूलिंग प्लान ही क्यों ना हो एर्थ हाउस सडन इवेंट्स का माना जाता है अचानक कुछ होना डिजीज सी थडन और सडन गेंस का भी होता है तो मतलब गुड एंड बैड लेकिन जो भी होगा सडन होगा एर्थ हाउस में सब कुछ सडन होता है और इसमें एक ये फेवरेबल नहीं है ऑब्स्टेकल uh, देगा हेल्थ इशूज देगा इनको डाइट प्लान और डाइजेशन के इशू होंगे डाइट प्लान करेंगे तो बेहतर रहेंगे आ, फैमिली डिस्प्यूट्स का सामना रहेगा और इनकी सेहत के मसाइल का ज्यादा मुझे लगता है कि इनको केयर करनी पड़ेगी इस पूरे टाइम में क्योंकि केतु तकरीबन 2025 तक, तक, तक यही ये, ये पूरा 2024 का बताया आपको कम अज कम दो में केतु के ये प्रॉब्लम आप सबको जिनका मोन साइन एक्वेरियस है उनको फेस करने पड़ेंगे इसलिए अपनी हेल्थ अपनी मल्टी वटामिन अपने डाइट प्लान उन पर फोकस करें रुकावटें आएंगी और इसके लिए एंड पे मैं केतु की रेमडीज आप लोगों को बता देता हूँ उसके बाद पाइसिस लास्ट है इसके सेवन हाउस में होगा इनके लिए भी फेवरेबल नहीं होगा पार्टनरशिप का घर है आ, इनको भी पार्टनर शादी के मसाइल शादियां अगर होने वाली हैं तो रुकावट आएगी और अगर हो जाती है तब भी शादी में दिल ना लगे पार्टनर के साथ अंडरस्टैंडिंग बिल्ड नहीं होगी अगर बिजनेस करना चाहते हैं तो बिज़नेस पार्टनर के साथ अंडरस्टैंडिंग बिल्ड नहीं होगी और सोशली बड़े डिटैच नज़र आएंगे सोशली बड़े इंटर जैसे कहते हैं कि इंटीग्रेट नहीं हो पाएंगे और एक्सपेंस बड़े हाई रह सकते हैं और इसके बाद आ, ज़्यादातर मतलब ये पार्टनरशिप का ही घर होता है सेवन हाउस सोशल लाइफ का घर होता है बिजनेस पार्टनर्स का घर होता है तो समझ लें कि पार्टनरशिप के हाउस में केतु का आना आपके हर लिहाज किसी भी तरह की पार्टनरशिप को नुकसान देगा तो इसके लिए अब बात करते हैं रेमडीज की तो कुत्ते को रोटी खिलाना कुत्ते को डॉग को फीड करना एक मतलब इसकी रेमडी है दूसरा ये है कि आप लोग जो है कोई ना कोई आ, जैसे कहते हैं ना कि इक्कीस दफा फातह लाजमी पढ़ के रखें वो तमाम अफराद जिनको हेल्थ इशूज आने हैं या जिनको हेल्थ इशूज होते हैं वो चैनल पे दुआए काब लगी हुई है वो सुबह शाम सत्तर सत्तर दफा सुनते रहें और मेरे साथ साथ उसको दोहरा लें तो फिजिकली आप लोग फिट रहेंगे ये था आज का केतु के मुतलिक 2024 का सब प्लान का मून साइन आप लोग पूछ सकते हैं या जिन्होंने पहले ऑलरेडी कंसल्टेशन ली हुई है उनको पता होगा उनका मून साइन क्या है तो आज के बाद आप लोग अपने मून साइन के हिसाब से जितने भी मेरे व्यवर्स हैं उनको पता होना चाहिए कि हम बात करते हैं मून साइन से या आगे असेंडेंट से करेंगे वो मजीद स्पेसिफिक होती जाएगी और इन आप लोगों को मज़ा आएगा कि जब इतनी बारीकी से जब चीजें बयान होंगी तो आप लोग उसको अपनी डेली लाइफ में फील भी करेंगे सब अपना ख्याल रखें पूरी दुनिया में जो भी जहां भी सुन रहे है आप सबको अल्लाह ताला शैतान महदूद के तमाम फितनों से महफूज रखे वालेकुम